हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि हमारा एलजी का जो मशीन होता है, टॉप लोडेड मशीन, इसके ड्रेनेज में अगर चोकअप हो जाए तो हमें इसको किस तरह से क्लीन करना है। फ्रेंड्स, ये हमारी मशीन है। इसके अंदर एक सेटिंग होती है, यहाँ राइट साइड में कॉर्नर पर। ये नॉब अगर नीचे के साइड हो, आप इसे चेक कर लें। अगर ये नीचे के साइड हो तो आप इसे ऊपर कर दें। अगर वो नीचे के साइड हो तो उसमें से भी पानी बह जाता है पूरा। ये एक जाली होती है, आप इस जाली को भी हमेशा क्लीन करते रहें, इसके अंदर डस्ट वगैरह न भरने पाए। फ्रेंड्स, अब उसके बाद हम देख लेते हैं कि अगर पानी रिसता है, हम क्या करते हैं, ड्रेनेज के इस पाइप को हम ऊपर करके टांग देते हैं। हमें ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। ऐसा करने से पानी जो ड्रेनेज से बाहर जा रहा है वो हमारी स्पिनर मशीन में जमा होने लगेगा, कपड़े सुखाने वाली मशीन के अंदर जमा होने लगेगा और ये हमारी पूरी मशीन की वायरिंग को बर्न कर देगा। सो फ्रेंड्स, चलते हैं हम मशीन बनाने की तरफ। सबसे पहले हमें क्या करना है, हमारा ये जो प्लग है हमें इसको निकाल देना है ताकि इलेक्ट्रिसिटी का कनेक्शन कट हो जाए। आइए अब हम चलते हैं हमारी मशीन के बैक साइड पर। ये जो आप सर्कल्स देख रहे हैं, ये स्क्रू की मदद से फिट होता है पैनल। ये पैनल जो है स्क्रू की मदद से फिट होता है। हमें एक स्क्रू ड्राइवर की मदद से इन तमाम स्क्रूज को खोल लेना है और इस पैनल को निकाल देना है। ये पैनल निकालने के बाद हमें मशीन पीछे से कुछ इस तरह से दिखाई देगी। ये जो ब्लैक कलर की पट्टी है, ये इस वाइट क्लिप से कनेक्टेड है, जुड़ी हुई है, जो ऊपर और नीचे होती है, और ये ड्रेनेज बटन से भी जुड़ी हुई है। ड्रेनेज बटन और नीचे के हमारे ड्रेनेज पाइप से जुड़ी हुई है। हमें क्या करना है, इस ब्लैक कलर की पट्टी को इस वाइट क्लिप से अलग कर देना है। इस वाइट क्लिप से हमें निकाल देना है। हमें कुछ इस तरह से इस क्लिप को खोलना है और हमारी ये जो ब्लैक कलर की पट्टी है इसको निकाल देना है। इस पट्टी को निकालने से पहले आपको ड्रेन का बटन पहले वॉश रिंस के ऑप्शन पर कर देना है। इसके बाद आपको ये एक गोल नॉब दिखाई देगा। किसी किसी मशीन में ये नॉब स्क्रूज की मदद से फिट होता है। हमें उन स्क्रूज को स्क्रू ड्राइवर की मदद से खोल लेना है। उसके बाद हमें एक स्टील का ये स्प्रिंग दिखाई देगा और फिर एक रबर का स्प्रिंग दिखाई देगा। इस पाइप में आप देखेंगे कि पूरा जो भी मटेरियल होता है, सारी गंद इसी पाइप में भरी हुई होती है। हमें इस पाइप को अच्छे से क्लीन कर लेना है और हमारी मशीन का ड्रेनेज में जो चोकअप है वो पूरा क्लीन हो जाएगा और हमारी मशीन से पानी दोबारा वैसे ही बहने लगेगा जैसे हमारी मशीन नई थी। ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें से कितनी गंद बाहर निकल रही है। इसके अंदर तमाम ही बाल, कपड़ों के रेशे, ये तमाम चीज़ें होती है। अगर आप खारे पानी से कपड़े धोते हैं तो इसमें पानी की काठ भी बैठ जाती है। देखिए फ्रेंड्स, कितनी सारी गंद निकल रही है पाइप के अंदर से। ये देखिए, अब हमारा पाइप क्लीन हो चुका है, बिल्कुल क्लीन हो चुका है अब हमारा पाइप। मेन स्टेप अब हमारा यहाँ से शुरू होगा, क्योंकि हमने जो नॉब को ओपन किया था, सर्कुलर नॉब को, हमें उस नॉब को बहुत ही अच्छे से दोबारा फिट करना है। अगर आपने इस नॉब को ठीक से फिट नहीं किया तो नॉब के ऊपर से पानी निकलना शुरू हो जाएगा और ये जो तमाम वायरिंग आप प्लास्टिक के अंदर देख रहे हैं, कैरी बैग के अंदर, ये
पानी वहां तक पहुंचकर आपकी मशीन को जला भी सकता है और मशीन के अंदर करंट भी आ सकता है। सो फ्रेंड्स, अब आपको इस नॉब को बहुत ही अच्छे से दोबारा से टाइट कर देना है और ये जो ब्लैक वाली पट्टी हमने निकाली थी, उस ब्लैक वाली पट्टी को भी आप दोबारा वैसे ही लगा दें जिस तरह से हमने उसको। फ्रेंड्स, आप इस नॉब को बहुत ही अच्छे से प्रेस करके और बिल्कुल ही टाइट लगाएंगे, वरना यहाँ से पानी निकलना शुरू हो जाएगा। और हाँ फ्रेंड्स, ये जो ब्लैक वाली पट्टी है, आपको ये एक मर्तबा चेक कर लेनी है कि आपने इस वाइट वाले लूप से इसको अच्छे से पैक किया है या नहीं। फ्रेंड्स, अब आपकी मशीन बिल्कुल क्लीन हो चुकी है और ये बिल्कुल रेडी है। अब यहाँ से पानी बिल्कुल भी गिरेगा नहीं और पाइप में से पानी फौरन ही ड्रेन भी हो जाएगा और आपके वॉशिंग पाउडर्स बिल्कुल वेस्ट नहीं होंगे। सो फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इस रेड वाले सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दें और हाँ फ्रेंड्स, साथ ही इस बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आगे आने वाली हमारी वीडियो की सारी नोटिफिकेशंस आपको जल्दी से मिल जाए। सो फ्रेंड्स, जैसे कि हम सब ऑलराउंडर हैं, अगर आपको कुकिंग, स्टिचिंग, मेहंदी, ब्यूटी किसी भी चीज़ में इंटरेस्ट है, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप किस चीज़ का वीडियो देखना पसंद करते हैं। हम ज़रूर आपके लिए वो वीडियो लेकर आएंगे। ओके फ्रेंड्स, बाय, टेक केयर।